हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल जस्ट यू रिपेयर। दोस्तों, आज मेरे पास जो सेट है ये रेडमी का सेट है एमआई का। और इसमें दोस्तों प्रॉब्लम ये है कि इसका जो है रिंगटोन साउंड जो होता है, रिंगर जो होता है वो नहीं बज रहा। तो आइए इस फ़ोन का प्रॉब्लम को सोल्यूशन करते हैं, देख लेते हैं, आप लोग को दिखा देते हैं कि ये देखिए, ये जो इसका साउंड जो है, ये देखिए रिंगटोन जो है, रिंगटोन साउंड जो है, ये सिस्टम रिंगटोन साउंड जो है वो नहीं चल रहा है। देखिए मैंने प्ले किया है, साउंड भी दे रहा हूँ, ठीक है। ये देखिए साउंड भी पूरा फुल किया हुआ है, लेकिन ये बज नहीं रहा। तो आइए इस फ़ोन का प्रॉब्लम को सोल्यूशन करते हैं दोस्तों। ये एमआई का फ़ोन है, MI 6 है, ठीक है। तो इसका सोल्यूशन कैसे होगा दोस्तों, आइए इस वीडियो में देखते हैं। तो इस फ़ोन को खोल लेते हैं। पहले तो मैंने सिम ट्रे दोनों निकाल लिया है, तो ये निकालना आप ना भूलें दोस्तों। इस सेट को खोल लेते हैं और इस वीडियो में हम देखेंगे दोस्तों कि कैसे इस फ़ोन का रिंगर को इस रिंगर जो है वो कैसे ठीक करते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों, बोर्ड तो बिल्कुल साफ़ सुथरा लग रहा है, ठीक है, किसी तरह का कुछ तो दिक्कत नहीं लग रहा। तो इसका जो इस तरह का जो है ये रिंगर जो है ये यहाँ पे है। तो मैं ऊपर के हिस्से को नहीं खोलता हूँ, सीधे नीचे के हिस्से को खोलता हूँ। नीचे के हिस्से को खोलता हूँ और ट्रेसिंग करता हूँ कि कहाँ से कहाँ इसका प्रॉब्लम है, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि कैसे ट्रेसिंग करना है दोस्तों। तो वीडियो को लास्ट तक कोशिश करिए, देखिए, ताकि आपको इस वीडियो के माध्यम से समझ में आ जाए और आप किसी भी एमआई फ़ोन का रिंगर का प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, साउंड के प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों मैंने ये देखिए पेज खोल लिया है और पेज खोल के ये वाला जो कवर है इसको आपको निकालना होगा, ठीक है। और निकालने के बाद सबसे पहले तो आप रिंगर को चेक कर लीजिए दोस्तों कि रिंगर मेरा सही है या ख़राब है। तो रिंगर को चेक करने के लिए मीटर को आप बजर रेंज पे कर लीजिए और रिंगर के दोनों प्रोब को, जो दोनों पॉइंट है, उसको आप इस तरह से अटैच करके देखिए बीप कर रहा, मतलब इसका जो रिंगर का जो कॉयल है वो ठीक है, मतलब रिंगर मेरा ठीक है। अगर बीप नहीं करता तो समझ लीजिए इसका कॉयल कटा हुआ है, रिंगर मेरा ख़राब है, ठीक है। तो उसके बाद आगे का प्रोसेस करने के लिए आपको करना होगा, मीटर को बजर रेंज पे ही रखना है और रेड प्रोब को ग्राउंड पे रखना है। और ये देखिए ये जो रिंगर का जो पॉइंट है ये यहाँ पे है, तो इसको आपको चेक करना है कि यहाँ पे वोल्टेज बता रहा है कि नहीं बता रहा है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे इस वाले पॉइंट पे 450 के करीब रीडिंग आ रहा है और इस वाले पॉइंट पे कुछ भी रीडिंग नहीं आ रहा, मतलब इस वाला पॉइंट जो है मेरा मिसिंग है। इस वाला पॉइंट का जो कहीं से प्रॉब्लम है, तो इस चीज़ को फाइंड करेंगे। तो इस चीज़ को फाइंड करने के लिए सबसे पहले तो आप देख लीजिए कि ये वाला जो पॉइंट जिसमें मेरा रीडिंग बता रहा है, ये वाला जो पॉइंट है ये कहाँ से आ रहा है, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट आपको इस तरह से चेक कर लेना होगा कि कहीं ना कहीं पे ये जा रहा है। ये देखिए बीप कर रहा है, मतलब ये वाला तो वायर डायरेक्ट यहाँ आ रहा है, ठीक है, डायरेक्ट यहाँ आ रहा है। ये वाला जो पॉइंट है ये सीधा मेरा इस वाले जो कंपोनेंट है यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। आप ये वाला प्रोब जिस तरह से है, इस वाले प्रोब में देखिए मेरा कंटिन्यूटी नहीं बता रहा और इस वाले में कंटिन्यूटी बता रहा है, ठीक है दोस्तों। तो मैंने चेक किया तो मैंने पाया है कि ये वाला जो पॉइंट है ये यहाँ पे आ रहा है। ये देखिए बीप कर रहा है, मतलब यहाँ पे आ रहा है। और ये वाला पॉइंट जो है ये भी मेरा यहाँ पे आ रहा है, इस वाले कंपोनेंट में, ठीक है, इस वाले कंपोनेंट में आ रहा है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि दोस्तों ये वाला जो कंपोनेंट मेरा, इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये वाला कंपोनेंट मेरा ख़राब है, इस वजह से ये आगे सप्लाई नहीं दे पा रहा। क्या होगा दोस्तों, ये इसको शॉर्ट कर देना पड़ेगा, ठीक है, इसको शॉर्ट कर देना पड़ेगा, तो इससे मेरा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो आइए हम इसको एक बार शॉर्ट करके देखते हैं। ये इस पॉइंट को मैंने शॉर्ट कर दिया है, ठीक है। ये देखिए इस पॉइंट को मैंने शॉर्ट कर दिया है और अब जो है मेरा कंटिन्यूटी बता रहा है कि नहीं, ये देखना है, ठीक है। तो
ये देखिए दोस्तों, अभी जो मेरा ये कंटिन्यूटी बता रहा है, ठीक है। अगर इसके बाद भी दोस्तों ये अगर आपका प्रॉब्लम नहीं सॉल्व होता है तो आपको करना क्या है दोस्तों, ये वाला ये जो पॉइंट है ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो दो गो पॉइंट है, ये देखिए ये वाला और ये वाला, ये दोनों रिंगर का पॉइंट है दोस्तों। इसको दोनों को आपको छील लेना है, ठीक है। इस तरह से रिमूव कर देना है, छील लेना है, और आपको यहाँ पे इसमें और इसमें जंपर मार देना है दोस्तों, ठीक है। आपका रिंगर का प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो अभी हम देखते हैं कि मेरा फ़ोन का प्रॉब्लम जो है सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। ये देखिए दोस्तों, अब जो मेरा साउंड जो है बजने लगा, ठीक है दोस्तों। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों, और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाना ना भूलें दोस्तों। इससे क्या होता है दोस्तों कि मेरे वीडियो जो है आप तक पहले आती है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।